अब ओखी पाइप लेके आ जा। तो हेलो एंड वेलकम बैक टू राहिल व्लॉग। और टांग टूटेली उन लोग मिलना है और अब ये किडनैप करके कहाँ ले जाने वाले, कहाँ जा रहे हो भाई? जाएंगे तुम्हारे को एयरपोर्ट से दुबई छोड़ देंगे। अच्छा, और जाके काम कर करो, लंगड़े लुल्लो का शहर। ये भिखारी इसको कहाँ से उठाना है? मैं देख जब्बा सुखा रहा है गाड़ी में। तो पीछे रईस भी है, तो अभी हम लोग कहीं थोड़ा बहुत निकलेंगे। मैं क्या नाव चला रहा है? नाव कुत्ते बच्चे सब एक साथ, क्या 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 कुत्ते बच्चे सब एक साथ। Light up the candles, tune up this channel. It's the ride of your life, girl. My room is Orlando, Bruce G the man though. How much can you handle? I go commando. भाई वहाँ तो नहीं आएगा वो, क्या है सब मोटा ही उछड़े यार यहाँ पे यार। निकाल लेना बंद, मैं कैसे निकालूं? निकाल ले। That body so blanco, I'm grateful. Thank you for the things you do and say to keep me faithful. Thank you for the time. बहुत पानी है। ये वाली जा। बोल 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 बोल। ये वाली जा भाई। नहीं देगा, नहीं देगा, नहीं देगा। मज्जा बादशाह भरा जाएगा। ना पूरा डूब जाएगा तू तो। बोल जाओ, बोल जाओ, बोल जाओ, बोल जाओ। Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her, but she messed with the temperature. Heart wrote the song, but I am the messenger. Through the metropolis, there is no stopping this. Flowers and kisses, yeah. I heard you like chocolate. Light up the candles. पानी ले जाएंगे। साले ग्रीस है। थोड़ा बहुत घूमने निकले तो पानी इतना है कि गाड़ी में कुछ गाड़ी अलग अलग तरह की आवाज़ें निकाल रही थी, बरोबर ना? थोड़ी इसकी ऑयलिंग सर्विस करेंगे, फिर निकलेंगे यहाँ से, कहीं तो जाएंगे अच्छी जगह। क्या बोलता रईस? बेचारा रईस साइड में खड़ा था, इसको भी उठा लाया मैं। चल मेला घुमा के लाऊं। Tune up this channel. It's the ride of your life, girl. My room is Orlando, Bruce G the man though. How much can you handle? I go commando. That body so blanco, I'm grateful. Thank you for the things you do and say to keep me faithful. Thank you for the time you take to keep my heart from danger. Funny how when strangers stepped in, made up all these changes for the better. Ooh baby, yeah, I'm grateful. I'm grateful. Ooh baby, yeah, I'm grateful. I'm grateful. Ooh baby, yeah, I'm grateful. I'm grateful. Ooh baby, yeah. ये गुड्डू पंडित, लंगड़ा त्यागी। बोल लो कोई बात नहीं। 1 महीने बाद दौड़ के बताऊंगा। भाग मिल्खा भाग बन के भाग मिल्खा दौड़। ऐसे खड़े हो जाऊंगा। ये कुत्ता भी है साथ में, वो देखना दब ना जाओ तेरे पीछे। छोड़ दे साले। हाँ तो कौन सा क्या पुल है पता नहीं, बाकी जगह अच्छी है तो आ गए यहाँ पे। ब्यूटीफुल है। अरे ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल। अरे मैं इधर हूँ। अच्छा इधर। हाँ दीपा, जाना दीपा। हाँ तो अभी ये कुछ तो अच्छे से लोकेशन पे है, वहाँ मोडेरा है जो कि धुंध में है। और बस यहाँ थोड़ी देर बैठेंगे और एंजॉय करेंगे मॉनसून का। चलो मेरी दर्द भरी चाल देखो। काट दे भाई, दर्द भरी चाल नहीं देखो। चल उठा लेगा भरोसा नहीं है। ए उजेफा वो बोले भरोसा नहीं है तो हमको 3534 रुपया दे दो। दे दो। मजबूत है। मैं बता रहा हूँ अल्लाह की उठा ले अब उठा ले।
अब ओखी पाइप लेके आजा। बोलता हूँ पहले उसमें आ जाता तो और अच्छा खाता। ऐसे तो सबको मिले, ऐसे तो सबको मिले। तू डंडा मार, तू डंडा मार। यूं आ जाता तो और अच्छे से बैठ जाता। ये मतलब हम लोग मानसून एंजॉय कर रहे हैं। मतलब मेरे साथ जो ऐसे दोस्त होते हैं तो उसको एंजॉयमेंट इसी को बोलते हैं। कैसे खड़े रे? खड़े रे 2 मिनट। खड़ा तो सही से सीना मत। हाँ ना ये सही से बस ये एक पोज हो गया। सही से तो ऐसे ही चलो ठीक है, ये हो गया। अब थोड़ा इधर उधर घूमो तो टाइम लैप्स निकालते हैं। इधर उधर इधर आए, इधर आ। दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। हाँ बोलो। ठीक है ठीक है। वो दिख रहा है? मेरे को वो दिख रहा है। मेरा दूर का नजर कमजोर है। चांद दिखता है साले तो और ये दिख रहा है। ये दिख रहा है। Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her, but she messed with the temperature. Heart wrote the song, but I am the messenger. Through the metropolis, there is no stopping this. Flowers and kisses, yeah. I heard you like chocolate. यार रुक जाने, एक सिनेमैटिक ले लेते ना। क्या लेना? क्या सिनेमैटिक जो भी हो ले ले चल। Light up the candles, tune up this channel. It's the ride of your life, girl. My room is Orlando, Bruce G the man though. How much can you handle? I go commando. That body so blanco. I'm grateful. Thank you for the things you do and say to keep me faithful. Thank you for the time you take to keep my heart from danger. Funny how when strangers stepped in made up all these changes for the better. Ooh baby, yeah, I'm grateful. I'm grateful. तो यहाँ बैठे बैठे थोड़ी बहुत मस्ती मजाक हो गई। अब सोच रहे वहाँ जाएंगे, इधर बैठेंगे और व्यू अच्छा आएगा, फोटो वोटो क्लिक करेंगे कुछ इंस्टाग्राम के लिए। Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't tryna pressure her, but she messed with the temperature. Heart wrote the song, but I am the messenger. Through the तो जितना ऊपर अच्छा ये लग रहा था कि ऊपर से कि नीचे आके देखते तो नीचे इतना खास नहीं है और टाइम भी हो रहा है, तो व्लॉग यहीं एंड करते हैं। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके आना। ओके बाय। और अबा क्या ओके बाय तू बोल चलने कुछ बोल 5,034 रुपए कुछ तो